गाइस आज मैं आपको दिखाने लगा हूँ फ्लड लाइट क्रिकेट मैच होने वाला है। बहुत ही इंटरेस्टिंग मैच को एंड तक लाजमी देखना। ओके मार ठीक है जाई आप ही जाई एक बॉल 16 शाबाश वेल शॉट पुत्र। ओडी चल ए शॉट यार अच्छा शॉट वन शॉट देना क्लोज शाबाश खिलाड़ू बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। खब्बा खब्बा वीडियो रिकॉर्ड हो गए शिकायत नहीं आवे 10 सेकंड।